अंकल बुक्स ले लो। नहीं चाहिए। अंकल अपनी बच्ची के लिए ले लीजिए। अब यह बदतमीज अंकल छोटी बच्ची को धक्का मारकर कहते हैं, अबे जाहिल गवार, तुम्हें तो पढ़ना लिखना आता नहीं होगा और तुम बुक बेचने लोगों के सामने चली आती हो। जैसे तुम अनपढ़ गवार हो वैसे तुम्हारे माँ बाप भी अनपढ़ गवार होंगे, चलो निकलो यहाँ से। तब यह गरीब बच्ची खड़ी हो जाती है और बुक खोलकर जोर जोर से हिंदी पढ़ने लगती है। तो यह अंकल इसे पढ़ते हुए देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं और अंत में जो कांड करते हैं आप भी देखकर हैरान हो जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले माँ लक्ष्मी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर देना, जिससे तुम्हारी माँ लक्ष्मी हर मनोकामना को पूरी करे। अब यह अंकल इस छोटी बच्ची से माफी मांगते हैं और अपने पुतिन के लिए इससे बुक खरीद लेते हैं।